अरे कुत्ते हमारे इलाके में कहा कर रहे हो? यार काहे कुराए हुए 4-15 न लेके बेटा चौड़ो हो रहा है। गैंग मेरी भी है, ठीक है ना। हेलो भाई, दिल्ली में लठबाज को 15 के साथ सारे कुत्ते ने लिया। अरे भाई अब का आर पार की लड़ाई बाजेगी, 15 न छोड़ेंगे ना, ठीक है ना भाई। अब की बार 15 न छोड़ेंगे ना, पिछली बार तो बच के निकल गए, अब की बार भाई उठा लेंगे घर तक। पूरे सबका दौरे व्हाट्सएप कर लूं, कुत्ते गैंग बना के। अरे भाई ने एक के 47 ले लिए, पीतल भर दूंगा छाती में। अरे एम्बुलेंस तैयार करो, अब की बार महायुद्ध होएगा, 15 और कुत्ते